उधर से जल्दी लीजिए। हो गया सर? हाँ, ऑफ कर दिया अभी? नहीं अभी नहीं, रिकॉर्डिंग वीडियो ऑफ है? करके आप रख दीजिएगा। हाँ रिकॉर्डिंग है? रिकॉर्डिंग ओके जी। फोटो तो आप खींच ही लेते हैं। चल थोड़ा सा पैडल कीजिए, हल्का सा। रिलैक्स। पहाड़ों से निकलता है भैया। अभी देखिए इधर थोड़ा पीछे। वाले वो सीढ़ी की तरह बीच से निकल रहा है।